वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस अभी का सीन ऐसा है, अभी बन रहा है मस्त घी। ये पानी की तरह लग रहा होगा, घी है। जस्ट अभी अभी बनाया है ये। तो हमारे घर में हम जो घी यूज करते हैं ना, वो खुद का ही होता है, खुद बनाते हैं, मतलब मक्खन वक्खन निकाल के। बनने के बाद इसको रख देंगे फ्रिज में, फिर मस्त जम जाएगा। तो शहर में रह के भी हम ट्राई करते हैं कि सब चीज़ें हम खुद ही घर में बनाएं, दूध दही मक्खन सब कुछ, घी वगैरह।